एक अमीर के घर एक कुत्ता और तोता रहते थे। एक दिन अमीर के घर की लाइट खराब हो गई। अमीर को ऑफिस जाने का समय हुआ, इसलिए अमीर एक इंजीनियर से फोन से बात किया कि भाई साहब मेरे घर की लाइट खराब हो गई है, थोड़ा आके इसे बना दो, मैं ऑफिस जा रहा। और ध्यान रखना मेरे घर में एक कुत्ता और तोता है, कुत्ता को जब तक कोई आदेश नहीं देगा तब तक वो कुछ नहीं करेगा, पर तुम तोते से बड़ी सावधान रहना, उससे तुम कुछ मत बोलना, नहीं तो तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। इंजीनियर आया, लाइट बनाने लगा। तोता बोला चोर आया, तुम क्या चुराने आए? उसे मीठी मीठी गालियां भी देने लगा। इंजीनियर चुपचाप अपना काम करता रहा। तोता गला फाड़ फाड़ के चिल्लाता चोर आया, तुम क्या चुराने आए? इंजीनियर लाइट बना लिया, सोचा तोते को सबक सिखा के ही रहूंगा। इंजीनियर तोते के पास गया, बोला मैं तुम्हारा क्या करूं? तोता बोला जिम्मी चोर आया, काट ले। कुत्ता तुरंत इंजीनियर को काट लिया। इंजीनियर को 10 सुइयां और 1 महीने तक बेड रेस्ट करना पड़ा। फालतू में किसी के मुंह लगना भी आपको मुसीबत में डाल देगी।